हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कफ के केस में हम फार्माकोलॉजिकली कौन कौन सी ड्रग्स को प्रेस्क्राइब कर सकते हैं। देखिए, दो तरीके के कफ हैं, ड्राई कफ और प्रोटेक्टिव कफ। ड्राई कफ में एंटीटसिस ग्रुप ऑफ ड्रग्स को जो है प्रेस्क्राइब किया जाता है। एंटीटसिस में हमारे पास 4 दवाइयाँ हैं, कोडीन, वोलकोडीन, डेक्स्ट्रोमिथोर्फन और नोस्केपिन। प्रोडक्टिव कफ की बात करें तो हम म्यूकोकाइनेटिक्स को प्रेस्क्राइब करते हैं। कौन कौन से होते हैं म्यूकोकाइनेटिक्स? नंबर 1 एक्सपेक्टोरेंट्स, नंबर 2 म्यूकोलाइटिक्स। एक्सपेक्टोरेंट्स में हमारे पास हो जाता है गुआनिफिनेसिन और पोटेशियम आयोडाइड ड्रग्स हैं, जबकि म्यूकोलाइटिक्स में हमारे पास एम्ब्रोक्सोल, ब्रोमहेक्सिन, एसिटाइलसिस्टीन और डोनेज अल्फा ड्रग्स को हम प्रेस्क्राइब करते हैं। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और फुल वीडियो आप जो है यूट्यूब चैनल पे जा करके रेस्पिरेटरी सिस्टम की वीडियो को देख सकते हैं। और नोट्स के लिए आप इस QR कोड को स्कैन करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं।